Good morning students. Today we will practice and book reading GK subject. Okay students. बच्चों अभी हम GK में हमारा चैप्टर चल रहा था वाइल्ड एनिमल एंड देयर बेबीज़. इसके आगे का अब हम रीड करेंगे. देखिए बियर के बेबी को क्या कहते हैं? कब. क्वेश्चन है व्हाट इज़ द यंग वन ऑफ अ बियर कॉल्ड. बियर के बेबी को हम क्या कहते हैं? द यंग वन ऑफ अ बियर इज़ कॉल्ड अ कब. CUB कब. सेकेंड क्वेश्चन है इसमें व्हाट इज़ द यंग वन ऑफ अ वॉल्फ कॉल्ड. ओके आंसर इज़ द यंग वन ऑफ अ वॉल्फ इज़ कॉल्ड अ पप. ओके वॉल्फ के बेबी को कहते हैं हम पप. व्हाट इज़ द यंग वन ऑफ अ डियर कॉल्ड. डियर के बेबी को क्या कहते हैं? डियर. द यंग वन ऑफ अ डियर इज कॉल्ड अ क्या कहते हैं? फार्म. FAWN फार्म. What is the young one of a jackal called? The young one of a jackal is called a pup. जैकल के बेबी को क्या कहते हैं? पप. क्वेश्चन है What is the young one of an elephant called? एलिफेंट के बेबी को क्या कहते हैं? The young one of an elephant is called a calf. CALF calf. What is the young one of a giraffe called? जिराफ के बेबी को क्या कहते हैं? The young one of a giraffe is called a calf. यह रेनाक्रोसिस इसके बेबी को भी काल्फ कहते हैं. What is the young one of a rhenocrosis called? The young one of a rhenocrosis is called a calf. What is the young one of a zebra called? Zebra के बेबी को क्या कहते हैं? The young one of a zebra is called a foal. Okay, FOAL foal. Repeat again. बियर के बेबी को क्या कहते हैं बच्चों हम? कब. ओके जैकल के बेबी को क्या कहते हैं? पप. वॉल्फ के बेबी को क्या कहते हैं? पप. डियर के बेबी को फॉन. FAWN. एलिफेंट के बेबी को काल्फ. जिराफ के बेबी को काल्फ. एंड रेनाक्रोसिस के बेबी को काल्फ. जेब्रा के बेबी को फोएल. ओके तो बच्चों आपको इनके नेम और इनके बेबीज़ के नेम लर्न करने. ओके थैंक यू. हैव अ नाइस डे. बाय बाय.